Good afternoon, everyone. I hope that's all who had to join the class. But unfortunately, today is a very important class, and I don't know why many are missing this class. Is there some specific reason that many are absent? Anshul? No, sir. Ali, Komal, Himanshu. कोई खास कारण है आज? हरीश? नो सर, कोई खास कारण तो ऐसा कुछ नहीं है. मैंने मैसेज किया है सर ग्रुप में, बट शायद ऑनलाइन नहीं है बच्चे कोई. चलो, एनीवे, लेट अस बिगिन देन. सो यस्टरडे वी वर टॉकिंग अबाउट दिस फोनॉन हीट कैपेसिटी, एंड दैट्स अ वेरी बेसिक डेफिनेशन ऑफ हीट कैपेसिटी. मींस वी नीड टू फाइंड आउट द एनर्जी, total energy of a crystal coming from the atomic vibration. So U here refers to the component of energy coming from the atomic vibrations. So we will be actually bothering about U harmonic part here. So total energy, actually, that is why we have written here lattice energy, U lattice. Okay. So that is equal to sum of all the energy values in different particular states and corresponding to different polarization modes. So it is something like, okay, suppose we have various atomic harmonic oscillators, and each oscillator is having some specific energy. See, these are suppose energy states. Let us say quickly like this. Each of these energy values refers to different omega. So we have this omega, right? So in each energy state or corresponding to each omega, we have a specific energy. And then total energy, suppose there are, say, 1, 2, 3 oscillators in this state, say 2 oscillators in this state. Say maybe whatever, I mean, it depends upon what is the kind of states available. So we have different number of oscillators, say N1 oscillators in this state, N2 oscillators in this state, N3 here, N4 here, and so on. So what we are doing is actually summing up the energy of each oscillator, right? So total energy would be something like N1, say E1, energy of first state, plus N2, E2, plus N3, E3, like this, right? So this expression is just the same thing, and basically we have to sum over all the polarization modes as well. And yesterday we have seen how we can find out the average number of oscillators in a particular energy state. So that can be obtained from this expression. So that if we use this expression, then we can write down the total energy to be given by this. So this is nothing but we just have substituted the value of NKP here, and have obtained the same expression from this one. So this is your U lattice new expression. So this, what is this value of N giving us? This is giving us the probability of occupying a particular state by some harmonic oscillator. So indeed, it is actually proportional to how many oscillators are in a particular energy state, say H cross omega KP. This function is also, this N is function of omega, means the number of oscillators in a particular energy state will of course depend upon many things, like tau here is KBT. I hope you know that standard factor. So having done this, so this actually, this K, summation over K, is not actually summation in reality. This actually is to be an integral. Why so? I hope you remember, we had seen in our previous class, say for 1D case, omega versus K, right? That was a continuous thing, isn't it? Yes. So this is pi by a, this was minus pi by a. So that is why, I mean, in principle, we have to have, there will be some discrete kind of states. Okay, we will talk about that also coming in the coming portion of this lecture.
So in case it is discrete, there are discrete states between say minus pi by a to plus pi by a, then we have to keep it as a summation. But in practical cases, it may be actually a continuum of the states. So that is why the summation over k can actually be reduced to summation over, an integral over say d omega. Now there is something important here. You will say, okay, we went from a summation over k. Quantum mechanics use कर रहे हैं. क्लासिकल अभी तो क्लासिकली यहाँ पे क्वांटम मैकेनिकल काउंटिंग के लिए काउंटिंग के लिए हम क्वांटम स्टैटिस्टिक्स लगा रहे हैं लेकिन फिर हम स्टेट्स को क्वांटम मैकेनिकल अगर हम देखें तो हमारी हार्मोनिक ऑसिलेटर में डिस्क्रीट आती है हाँ तो फिर हम डिस्क्रीटनेस के लिए यहाँ पे समेशन को इंटीग्रेशन में क्यों कन्वर्ट करें बट डिपेंड्स अपॉन की डिस्क्रीटनेस किस एक्सटेंट तक है फॉर एग्जाम्पल आप फ्री इलेक्ट्रॉन गैस भी लगाते हो या इलेक्ट्रॉन्स इन मटेरियल भी अगर लगाते हो तो भी यू मे फाइंड आउट सर्टेन रीजन ओवर विच द एनर्जी स्टेट्स आर डिस्क्रीट बट देन देयर विल बी सम रीजन ओवर विच दे आर कंटीन्यूअस एज वेल वी कॉल दैट एज क्वासी कंटीन्यूअस रीजन बीइंग की बैंड फॉर्मेशन हो सकता है राइट तो आपको इसको इंटीग्रल रख लो और फंडा क्या होगा जहां पे स्टेट्स नहीं है वहां पे ये जो नंबर है आपका वो जीरो हो जाएगा इवन इफ दैट इज डिस्क्रीट सो बेसिकली इसको हम इस तरह से भी देख सकते हैं सो दिस इज व्हाट वी आर आई एम एक्चुअली कमिंग टू वी डिफाइन अ नंबर कॉल्ड डीपी ओमेगा दिस इज व्हाट वी कॉल द डेंसिटी ऑफ मोड्स और डेंसिटी ऑफ स्टेट्स तो बेसिकली अगर आपकी डिस्क्रीट है तो दिस डीपी ओमेगा विल बी लाइक ए डेल्टा फंक्शंस कहां कहां पे जहां जहां पे आपके स्टेट्स होंगी वहां वहां पे डीपी आपका फाइनाइट होगा अदरवाइज इट विल बी जीरो सो डिस्क्रीट होगा और अगर कंटीन्यूअस हुआ तो डीपी आपका कैसा होगा इट मे बी सम सॉर्ट ऑफ दिस टाइप ऑफ कंटीन्यूअस फंक्शन सो ये एक जनरलाइज्ड फॉर्मलिज्म की तरफ हम मूव करने की कोशिश कर रहे हैं ठीक है अभी इसके बारे में हम थोड़ा और देखेंगे जस्ट मिनट लेट मी गो टू बुक एज वेल सो दैट आई कैन और आई डोंट मिस सम इम्पोर्टेंट पॉइंट्स ओके सो अभी हम डीपी ओमेगा को क्या बोल रहे हैं कि भाई डीपी ओमेगा इज द नंबर ऑफ मोड्स कॉरस्पॉन्डिंग टू अ पर्टिकुलर पोलराइजेशन इन फ्रीक्वेंसी रेंज ओमेगा एंड डी ओमेगा सो बेसिकली ये जो आपका नंबर है डी ओमेगा इंटू डीपी ओमेगा ये आपको क्या देगा हाउ मेनी मोड्स आर देयर मोड्स ऑफ वाइब्रेशन आर देयर बिटवीन डीपी ओमेगा बिटवीन ओमेगा एंड ओमेगा प्लस डी ओमेगा ओमेगा से लेके ओमेगा प्लस डी ओमेगा के बीच में हाउ मेनी मोड्स आर देयर दैट इज गिवन बाय दिस थिंग दिस इनटू दिस गिव्स अस टोटल नंबर ऑफ मोड्स अराउंड से ओमेगा वी कैन से समथिंग लाइक दिस ओके तो सो वी कॉल दिस एज डेंसिटी ऑफ स्टेट व्हिच इज गोइंग टू कम अप सून अभी हम इस पे बात नहीं करते चलिए अगर बहुत ज्यादा वी विल बी एक्सक्लूसिवली टॉकिंग अबाउट हाउ वी कैन कैलकुलेट डेंसिटी ऑफ स्टेट बट सपोज समबडी गिव्स अस दिस वैल्यू ऑफ डेंसिटी ऑफ स्टेट फ्रॉम समवेयर देन वंस वी नो दिस सो दिस इज ओके आई जस्ट टॉक्ड डीपी ओमेगा डी ओमेगा विल गिव अस नंबर ऑफ मोड्स इन पर्टिकुलर गिवन पोलराइजेशन लाइंग बिटवीन ओमेगा एंड ओमेगा प्लस डी ओमेगा If this is available to us, then if we do some small substitution in this integral, in this whole integral, then let us assume that we are putting x is equal to h cross omega over tau. Tau is nothing but kBT. So if that is the case, then we can write down that your total lattice heat capacity will be what? You can even substitute these values here first and then take derivative. I mean, you first suppose you substitute this here, then take derivative. Of course, we have to do that way only, but some steps have been skipped here. So then this lattice specific heat will turn out to be equal to this number. Now you will call that I skipped the steps, but I have kept them for you. You have to do it. Do it quickly. There's nothing very that complex. Aapko kya karna hai? आप या तो बिकॉज दिस इज इन टर्म्स ऑफ डी ओमेगा डी ओमेगा डीपी तो वैसे ही रहेगा आपको पुट करना है
वैल्यू एच क्रॉस ओमेगा ओवर टाउ को एक्स के बराबर. सो आपका सारा इंटीग्रल में एक्स जो है वो आ जाएगा और उसका डेरिवेटिव भी आपको लेना है क्योंकि उसमें बैठा हुआ है टेम्परेचर, है ना. बिकॉज वी हैव टू टेक द टेम्परेचर डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू टेम्परेचर. सारी कहानी में एक एजम्पशन हमारे पास चले रहा है जो चला रहेगा कंटिन्यू कि ये जो डी ओमेगा डीपी ओमेगा है दिस हैज नथिंग टू डू विद टेम्परेचर. सो टेम्परेचर डिपेंडेंट पार्ट कहाँ पे आएगा, सिर्फ इसी में ही आएगा. सो या तो आप इसमें पहले पुट कर लो, फिर आप डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू टेम्परेचर लो, फिर आप एक्स की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो इफ यू आर कंफर्टेबल दैट वे, या फिर आप इसको पहले पुट कर लो फिर डेरिवेटिव ले लो, जो भी करना है दैट यू डू योरसेल्फ. और मुझे बताओ कि क्या ये आ रहा है कि नहीं, करो जरा देखो, आना चाहिए. Yes, once you are done, type in the message box that yes, it is done and you got it. वो डेरिवेटिव ऑफ न्यूमरेटर ओवर डिनोमिनेटर करके करना पड़ेगा ना, स्क्वायर ऑफ डिनोमिनेटर हो जाएगा. सो यू हैव इट इज अ लिटिल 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 लेंथी बट नॉट इम्पॉसिबल. थोड़ा ध्यान रख के करेंगे, एक बार आप कर लोगे खुद तो थिंग्स विल बी क्लियर. एटलीस्ट कम से कम वो आपको डाउट नहीं रहेगा कि अच्छा कैसे आता है स्टेप. डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट फंक्शन ओवर सेकेंड फंक्शन पढ़ा होगा आपने ना, डिविजन रूल. So, वो लगाइए और निकालिए, स्क्वायर ऑफ डिनोमिनेटर एंड न्यूमिनेटर में आ जाएगा, डिनोमिनेटर डेरिवेटिव ऑफ न्यूमिनेटर माइनस न्यूमिनेटर डेरिवेटिव ऑफ डिनोमिनेटर दैट वे. तो वहां से आना चाहिए, फिर थोड़ा रीअरेंज करोगे तो आ जाना चाहिए. थोड़ी देर ट्राई करो, किया लेकिन अभी रॉन्ग हो गया है ना. हाँ, यही प्रैक्टिस करते रहोगे तो थोड़ा हो जाएगा. एक बार ये बहुत स्टैंडर्ड इंटीग्रल है, सॉरी स्टैंडर्ड डेरिवेटिव है, बहुत सारी जगहों पे देखने को मिलता है आपको. इज जस्ट टेकिंग डेरिवेटिव ऑफ फर्मी डिराक और बोस आइंस्टीन डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शंस, वो काफी जगहों पे आपको देखने को मिलेगा. सो एक आध बार इसको कर लीजिए, करिए, दैट विल बी नाइस एक्सरसाइज. आया किसी का? हरीश, अंकुश, आराम से करो, टेक योर टाइम. होल स्क्वायर भी तो आएगा, डिनोमिनेटर का स्क्वायर तो भूल ही गए, छूट गया. नहीं, स्क्वायर होना चाहिए, डिनोमिनेटर स्क्वायर होता है ना. सर डिनोमिनेटर स्क्वायर, ये अभी डेरिवेटिव नहीं किया सर. अच्छा डेरिवेटिव नहीं किया, डायरेक्ट. अच्छा अभी पहले आप सब्स्टिट्यूट कर रहे हो. फिर पर इसमें क्या टेंपरेचर हट जाएगा आपका, क्या हुआ? ओके ट्राई, ठीक है. सिर्फ दो फंक्शन बन गया हमारे. फाइन फाइन, चलो करो मल्टीप्लाई में डायरेक्ट. बट एक्स में ऑलरेडी टी बैठा हुआ ना. हां जी, इसमें यहां पे टी आ नीचे भी टी बैठा हुआ, इधर ई पर एक्स लिख दिया तो यहां पे भी तो ध्यान रखना पड़ेगा. आई मीन ओके यू कैन ट्राई. इसलिए पहले कर लोगे फिर सब्स्टिट्यूट करोगे, मे बी दैट कुड हैव बीन अ बेटर चॉइस. आया? चलो एनीवे मैं एक काम करता हूँ, आप लोगों को छोड़ देता हूँ. ये एज ए आ जाएगा, नहीं करके रखना है क्योंकि देखो अभी मान लो कहीं आप जाते हो, इफ यू गो टू सम इंटरव्यू और समथिंग, सो फटाफट से कोई बोलता है करके दिखाओ दी तो यू मिस इट, है ना. सो प्रैक्टिस करी होगी सो हो जाएगा. सो आई लीव इट टू ऑल ऑफ यू दैट यू गेट इट डन. Then I may ask it as an for it as an assignment. वो आपको अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है. सो ये वीकेंड में आपको दे देता हूँ इसके लिए. चलिए ये अगर है हमारे पास, सो दिस इज हाउ वी कैन राइट डाउन द स्पेसिफिक हीट, ठीक है, और लैटिस स्पेसिफिक हीट.
और द स्पेसिफिक हीट कंपोनेंट कमिंग फ्रॉम द एटॉमिक वाइब्रेशन, इस तरह से भी इसको देख सकते हैं. नाउ द होल प्रॉब्लम इज एक्चुअली, अभी तो हमने डी ओमेगा डायरेक्टली लिख दिया था कि भाई ये जो डी ओमेगा है ये हम किस तरह से निकाल सकते हैं, राइट? एंड दिस फंक्शन इज ऑल्सो कॉल्ड डेंसिटी ऑफ मोड्स, और वी कॉमनली कॉल इट एज डेंसिटी ऑफ स्टेट्स, और वी कॉल इट एक्चुअली एज फोनोन डेंसिटी ऑफ स्टेट्स, बिकॉज देर मे बी समथिंग, देर इज अनदर क्वांटिटी कॉल्ड इलेक्ट्रॉनिक डेंसिटी ऑफ स्टेट्स. सो हियर वी आर नॉट टॉकिंग ऑफ इलेक्ट्रॉनिक डेंसिटी ऑफ स्टेट्स, बट वी आर टॉकिंग ऑफ फोनोनिक डेंसिटी ऑफ स्टेट्स, और डेंसिटी ऑफ states for phononic modes, something like this you can call it. Okay, now let us try to talk of calculating this density of state for one simple example, and let us first stick to one dimensional case. This is one of the simplest case we can consider, and for this let us consider that we are having a one dimensional chain of atoms. We won't be bothering about basis as of now, so we are assuming simple lattice, simple crystal actually having monatomic basis. And then okay, here is the caption, so better to stick to the caption. So we are assuming, okay, first thing is, okay, in general we will assume, suppose our system has n particles, n atoms actually, all separated by a distance a. Now here we have taken the special case of the same, with the n being total system having 10 atoms, sorry, total atoms will be 11, so n plus 1 atoms. So we are saying, okay, n is equal to 10 in this case. So in present case what we are saying is, suppose hamara crystal jo hai wo 10 unit cell, sorry, 1 2 3 4 10 10 unit cell long hai, correct? क्योंकि टोटल एटम्स n प्लस 1 होंगे उस केस में. सो 10 यूनिट सेल लॉन्ग क्रिस्टल है हमारा, मतलब वी आर नॉट टेकिंग एक्चुअल क्रिस्टल, वेरी लॉन्ग साइज क्रिस्टल. एक बहुत ही सिंप्लीफिकेशन है ऑफ द एक्चुअल आइडिया. उसका फायदा क्या है कि इसको विजुअलाइज करना थोड़ा आसान हो जाएगा, एंड देन व्हेन वी गो टू अ वेरी लार्ज, बिकॉज यू नो इन टिपिकल क्रिस्टल द नंबर ऑफ यूनिट सेल्स आर ऑफ द ऑर्डर ऑफ थाउजेंड्स एट लीस्ट, करेक्ट? शुरू में हमने पढ़ा था कि कितने ऑर्डर ऑफ यूनिट सेल्स होने चाहिए. सो एटलीस्ट 10^3, 10^5 ऑर्डर की यूनिट सेल्स होती हैं, जो टिपिकल बल्क क्रिस्टल जो हमारे पास होते हैं. फाइन, सो इन दिस केस व्हाट वी आर सेइंग इज, ओके, वी आर लिमिटिंग आवर सेल्फ टू 11 एटम लॉन्ग क्रिस्टल, एंड द पार्टिकल डिस्प्लेसमेंट in the normal modes for either longitudinal or transverse displacement are of the form, yeah, again same thing जो हमने अपने कॉन्टिन्यू मॉडल में लगाई थी कि भाई पार्टिकल डिस्प्लेसमेंट किस तरह से दी जाएगी, और हाउ वी कैन डिफाइन पार्टिकल डिस्प्लेसमेंट, यूएस इज प्रोपोर्शनल टू साइन ऑफ एस के ए, वेयर एस इज रिप्रेजेंटिंग द एटम इंडेक्स. सो एस इज इक्वल टू 0 रिप्रेजेंट्स दिस एटम, एस इज इक्वल टू 1 रिप्रेजेंट्स दिस एटम, इस एटम की डिस्प्लेसमेंट क्या होगी, एस इज इक्वल टू 2 एंड सो ऑन. इज दिस क्लियर? प्रीवियस लेक्चर से ही कुछ कुछ कॉन्सेप्ट यहाँ पे आ रहे हैं, सो आई एम श्योर आपको पहला समझ आया होगा. सो ओके, इसके कोरस्पॉन्डिंग लेट मी ओके कम हियर इफ समथिंग इज नॉट मिस्ड. हाँ, एक चीज हम यहाँ पे अस्यूम कर रहे हैं कि भाई हमारे जो एंड पॉइंट के एटम्स हैं वो फिक्स्ड हैं, दे आर नॉट मूविंग. हमें एक अजम्पशन क्या बनानी है कि इस क्रिस्टल में ये जो हमारे एंड पॉइंट के एटम्स हैं, दिस वन एंड दिस वन, दे आर फिक्स्ड. अब आप बोलेंगे कि अच्छा, ये अजम्पशन हमने ठीक है लेने के लिए तो ठीक है, बट ऐसा क्यों किया हमने, व्हाई वी फिक्स्ड देम? तो व्हाई वी फिक्स्ड देम इज एक्चुअली टू कीप आवर लाइफ सिंपल. इसको देखने का दूसरा तरीका ये हो सकता है कि हम ये ना बोलें कि ये फिक्स्ड है, हम ये भी बोल सकते हैं कि जो डिस्प्लेसमेंट है एंड एटम्स की वो एग्जैक्टली सेम है. लेट अस से यू नॉट इज सेम एज यू एस प्लस 1 बोलना चाहिए ना. एस इज इक्वल टू 0 है, एस इज इक्वल टू 1 2 3 4, सो एस 10 बोलना चाहिए, सॉरी नॉट एस प्लस 1, एस 10, क्योंकि हम नॉट से शुरू कर रहे हैं ना काउंटिंग. सो दैट्स अनदर वे ऑफ सेइंग इट कि भाई यू नॉट इज सेम एज यू 10. चलो मैथमेटिकली फाइन है, ठीक है. फिजिकली इसका मतलब क्या है,
सो ये जो कॉन्सेप्ट है इसको हटा देते हैं अभी. ये जो कॉन्सेप्ट है दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट एंड इज रिलेटेड टू मेनी एस्पेक्ट्स व्हेन वी आर एक्चुअली डीलिंग विद द पीरियोडिक स्ट्रक्चर्स और क्रिस्टल्स. एंड दिस इज व्हाट वी कॉल बॉर्न वॉन केरमैन बाउंड्री कंडीशंस. I don't know if you have heard of this somewhere or not. This is called Born-Von-Karman boundary conditions. Born-Von-Karman boundary conditions क्या बोलती हैं? और उसका physical relevance क्या है? पहले मुझे बताओ, किसी को पता है ये? Anyone know this? Yes. No sir. नहीं. संदीप. राहुल से नाम सुना है सर. नाम सुना है. पीजी हमारे यूजी, हमारे जो यहाँ के यूजी स्टूडेंट्स हैं, शायद मैंने उन लोगों को भी पढ़ाया था ये. मे बी दीक्षा कैन हेल्प और रिताक्षी, कुछ कुछ तो यहाँ के बच्चे जो हैं. हरीश, हरीश पढ़ाया था? नो सर, नो सर. बीएससी में सॉलिड फिजिक्स मैंने पढ़ाई है ना? आपने नहीं पढ़ाई सर, मंजुला मैम ने पढ़ाई थी. ओहो, तब मैं तुमसे उम्मीद नहीं कर सकता. ठीक है, कोई नहीं. So we will talk about this Born-Von-Karman boundary conditions, which are very important. और ये बहुत जगह use होती हैं actually. जब आपकी ये निकालते हो आप क्या बोलते हैं इसको, एक सेकेंड, block theorem. Block theorem जब आती है वहां पे भी use होती है. So बहुत जगह पे, और इसका conceptual relevance बहुत important है. So ये हम कहते क्या है, इसमें करना क्या चाह रहे हैं हम? Ideally हमारा crystal जो होता है वो इस तरह से periodic arrangement of एटम्स होती है, करेक्ट? सो हम क्या कहते हैं कि भाई रियल क्रिस्टल्स में तो रियल क्रिस्टल्स जो हैं वो तो फाइनाइट साइज के होंगे, बट थियोरेटिकली और आइडियली एक पीरियोडिक फंक्शन है, इट शुड एक्सटेंड ऑल द वे अप टू इंफिनिटी. सो थियोरेटिकली जो क्रिस्टल है वो तो इंफिनिटी, इनफाइनाइट साइज का होना चाहिए भाई. मीन्स इफ यू हैव एन एटम एट सम पॉइंट, तो वहां से ए डिस्टेंस के बाद एक और एटम होना चाहिए, ए डिस्टेंस के बाद और होना चाहिए, और ये चलते ही रहना चाहिए. दैट इज व्हाट इज द बेसिक डेफिनेशन ऑफ ट्रांसलेशनल सिमेट्री. ट्रांसलेशनल सिमेट्री क्या बोलते हैं कि कोई भी फंक्शन एफ ऑफ एक्स प्लस ए एफ ऑफ एक्स अगर सेटिस्फाई करता है तो वो हम कह सकते हैं कि इसमें ट्रांसलेशनल सिमेट्री है आफ्टर से आफ्टर अ पीरियड ऑफ ए. तो इसका मतलब भाई कोई भी क्रिस्टल रियल सेंस में तो फिर होना नहीं चाहिए. एवरी क्रिस्टल एक्चुअली हैज एजेस, बाउंड्रीज. कोई भी क्रिस्टल फाइनाइट साइज का क्रिस्टल की बाउंड्रीज होंगी. इस तरह से इसके अंदर एटम्स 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 बहुत सारे हैं, बट एट सम पॉइंट देयर हैज टू बी बाउंड्रीज. और हमारी जो थ्योरीज हैं वो पीरियोडिक स्ट्रक्चर्स के लिए थोड़ी ज्यादा आसानी से मैथमेटिकल ईज होती है पीरियोडिक स्ट्रक्चर्स के साथ डील करने के लिए, क्योंकि वहां पे हम फोरियर सीरीज अप्लाई कर सकते हैं बड़े आराम से. इफ यू आर डीलिंग विद अ पीरियोडिक फंक्शन वी कैन यूज फोरियर सीरीज एंड देन लॉट ऑफ मैथमेटिकल थिंग्स कैन बी डन इजीली बिकॉज फोरियर सीरीज अ वेरी वेल एक्सप्लोर्ड सीरीज. ठीक है, अब सवाल है कि रियल क्रिस्टल में ऐसा होता नहीं है, तो हाउ टू गेट रिड ऑफ दैट, हाउ टू टेक केयर ऑफ दोज बाउंड्री इफेक्ट्स. सो हम कहते हैं कि अच्छा, हमारा क्रिस्टल एक्चुअली आइडियल ही क्रिस्टल है, बाउंड्रीज उसमें है ही नहीं, और उसको अब फिजिकली कैसे देखें या मैथमेटिकली कैसे स्टेट करें. सो उसको मैथमेटिकली स्टेट करने का एक तरीका है विच वी कॉल Born-Von-Karman बाउंड्री कंडीशंस, समथिंग लाइक दिस, BVK और वट एवर यू कैन से. इसका मतलब क्या है कि भाई हम ये मानते हैं, एक काम करते हैं कि जो हमारे क्रिस्टल के सरफेस पे जो एटम है, एक वन डायमेंशनल क्रिस्टल में ये बहुत अच्छे से समझा जा सकता है. सपोज वी हैव ए वन डायमेंशनल क्रिस्टल, सो व्हाट वी आर सेइंग इज दैट ओके, व्हाटएवर एटम इज प्रेजेंट हियर इज एग्जैक्टली द सेम एज द एटम सिटिंग हियर. मींस इसकी जो डिस्प्लेसमेंट होगी लास्ट एटम की भी वही डिस्प्लेसमेंट होगी. एक तरीका बोलने का है कि अच्छा, अगर इसको मैं फिक्स कर देता हूं, इसको भी फिक्स कर देते हैं, राइट? और वट एवर इज द एनवायरमेंट ऑफ एटम हियर इज एग्जैक्टली द सेम एनवायरमेंट एज दैट ऑफ एटम हियर. तो उससे क्या होगा, इट इज सेम, इट इज एज इफ सेइंग दैट ये एटम इज समथिंग लाइक दिस एटम ओनली. उसका मतलब क्या हुआ, 1D के केस में इसको आप एक एज ए रिंग विजुअलाइज कर सकते हो.
पूरे क्रिस्टल को हम ऐसे मान लेते हैं, मैथमेटिकल ही वो कॉन्सेप्ट है, एन एटम्स हैं तो इसको एज ए रिंग मान लेते हैं, तो इसमें कोई बाउंड्री होगी ही नहीं रिंग में, करेक्ट? सो एवरी एटम इज नाउ फॉलोइंग दिस कंडीशन, एफ ऑफ एक्स प्लस ए इज इक्वल टू एफ ऑफ एक्स. सो दैट्स लाइक कॉलिंग. अब ये 3D में विजुअलाइज नहीं कर सकते आप इसको, 3D क्रिस्टल में, 1D के लिए तो अच्छा इसको रिंग मान लिया, 3D में नहीं मान सकते रिंग, है ना? बट ये फिजिकली कुछ ऐसा नहीं है, फिजिकली क्रिस्टल में ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है. फिजिकल मीनिंग इसका ये है कि वी आर इग्नोरिंग दी एज इफेक्ट्स, कि जो भाई सरफेस पे एटम्स हैं उनकी फिजिक्स क्या होगी उसको हम इग्नोर कर रहे हैं, उसके अलावा कुछ भी नहीं है. मैथमेटिकली इसका मतलब ये हुआ कि हम फोरियर सीरीज को सीधा सीधा अप्लाई कर सकते हैं. That's what we call the Born-Von-Karman boundary conditions. So, इसलिए ये जो enumeration की बात हम कर रहे हैं, atomic, ये जो phononic modes of vibration को हम count करेंगे, इसके दो तरीके हैं. एक तो edge atoms को fix मान लें, वही s equal to 0 वाला और s equal to 10 वाले को fix मान लेते हैं. उस case में क्या होता है, ये analysis आपको और भी आसान पड़ेगी. अब ये mathematically बड़ी आसान है, आपने वेव्स या वेव्स का कोई कोर्स किया होगा, बीएससी में करा है ऑफ कोर्स, जिसमें आप वाइब्रेशंस ऑफ ए स्ट्रिंग पढ़ते हैं, है ना? स्ट्रिंग जब फिक्स होती है दोनों एंड पे, तो उसका सोल्यूशन कैसा आता है, कुछ इस तरह का आता है, साइन ऑफ एस के ए, है ना? सो दैट इससे इस तरह का सोल्यूशन लेने का फायदा क्या, या ये क्यों आया, हमने यही सोल्यूशन क्यों लिया, बिकॉज दिस सोल्यूशन फिक्सेस सर्टेन थिंग्स फॉर अस. व्हेन एस इज जीरो, जब एस जीरो होगा तो क्या हो जाएगा, आपका यूएस ऑटोमेटिकली जीरो हो जाएगा, यूएस इज जीरो. दूसरा केस क्या होगा कि अच्छा भाई ये एटम भी तो फिक्स करना है मुझे एस इक्वल टू 10 पे, अब इसको अगर फिक्स करना है तो मुझे कुछ मैथमेटिकल ट्रिक लगाना होगा, और मैथमेटिकल ट्रिक यहां से हमारा ब्रूलियन जोन से रिलेशन भी इस्टेब्लिश होगा यहां पर, राइट? भाई दूसरी चीज ये हो सकती है कि के के लिए मैं कुछ स्पेसिफिक वैल्यूज ही चूज करूं. नाउ पहली चीज थी एस, दूसरी चीज है वेव वेक्टर के. सो अगर हमारे पास 10 यूनिट सेल लंबा क्रिस्टल है तो उसके लिए जो वेव वेक्टर होंगे वो भी कॉन्टिन्यूअस नहीं होंगे, डिस्क्रीट होंगे, संदीप जैसे पॉइंट आउट करना चाह रहा था, ठीक है? अब ये के का मतलब क्या है, के की कुछ स्पेसिफिक वैल्यूज ही होनी चाहिए. विच स्पेसिफिक वैल्यूज ऑफ के विल बी अलाउड, वो कैसे पता चलेगा, अगेन वो जो आपने एटम स्ट्रिंग वाला ही केस किया था ना, सो यू हैव टू पुट साइन ऑफ एस इनटू के ए इज इक्वल टू जीरो, क्योंकि एंड पॉइंट्स फिक्स्ड होने चाहिए, करेक्ट? सो यहां से हम एस, बल्कि एस मींस 10 पुट करना पड़ेगा यहां पे, इस केस में तो स्पेशल ले रहे हैं ना हम केस, सो एस हैज टू बी 10, मींस साइन ऑफ एस के ए इन जनरल जीरो नहीं होना चाहिए, बट साइन ऑफ 10 इनटू के ए शुड बी जीरो. इरेजर का यूज कर लेता हूं, एक मिनट, हटेगा, हट तो गया, या फाइन, मीन साइन ऑफ 10 इनटू, ओ सारे उड़ा दिया, सॉरी, चलो दोबारा लिख देता हूं, साइन ऑफ 10 इनटू के ए शुड बी जीरो ऑल द वे, सभी बार, हर इररिस्पेक्टिव ऑफ टाइम, साइन ऑफ 10 इनटू के ए हमेशा जीरो होना चाहिए, करेक्ट? यहां से हमें के की वैल्यूज आ जाएंगी, क्या क्या होनी चाहिए के की वैल्यूज, k की वैल्यूज क्या क्या होनी चाहिए, सिर्फ n pi by 10 a, ओके, सो आई मीन ओके, दिस इज जनरल टोटल सॉल्यूशन, वही सेम चीज, ये तो आपका स्पेस वेरिएशन का ध्यान रखेगा कि अच्छा भाई बाउंड्री कंडीशंस फॉलो हो, बाउंड्री कंडीशंस क्या है, सो ये जो पार्ट आ रहा है ये किसकी वजह से आ रहा है, बॉर्न वॉन कर्मन बाउंड्री कंडीशन की वजह से, ठीक है? वो बाउंड्री कंडीशन क्या कि एंड पॉइंट्स फिक्स्ड है, एक चीज. दूसरा आप क्रिस्टल में बोलोगे, क्रिस्टल में तो हम एंड पॉइंट फिक्स नहीं कर सकते, सो उसका फिजिकल मीनिंग क्या है कि हम बॉर्न वॉन कर्मन बाउंड्री कंडीशन लगा रहे हैं कि जो भी इस एटम की डिस्प्लेसमेंट है वही इस एटम की डिस्प्लेसमेंट होगी, वो भी हमें सेम ही रिजल्ट देता है, ठीक है? सो अभी मैथमेटिकली ये एक तरीका लगा लेते हैं. दूसरा किटल में डिस्कस किया है बड़े आराम से, आप वहां जाके देख सकते हो. अच्छा, तो ये अगर हम लगाते हैं, ओके, एक और आस्पेक्ट क्या है यहाँ पे कि भाई अच्छा ये जो ओमेगा है, अभी हमने डिस्पर्शन रिलेशन पढ़े थे ना पिछले यूनिट में, सो दिस ओमेगा केपी का जो रिलेशन है के, ओमेगा का के के साथ जो रिलेशन है, ऑफ कोर्स वी हैव टू नो दोज डिस्पर्शन रिलेशंस समहाउ, तो वो हम कहीं से लेंगे, जिस भी सॉलिड के लिए हम कैलकुलेशंस कर रहे हैं उसके डिस्पर्शन रिलेशन भी
इम्पॉर्टेंट रहेंगे। ये सब चीजें आपको वहां हेल्प करेंगी जब आप थियोरिटिकल सॉलिड स्टेट फिजिक्स या थियोरिटिकल मटेरियल साइंस करेंगे। वहां पे देर आर ट्रिक्स और टूल्स अवेलेबल वेयर वी कैन कैलकुलेट फोनोन डिस्पर्शन रिलेशंस। अब आपके पास फोनोन डिस्पर्शन रिलेशंस आ गए, उससे आप क्या क्या फिजिकल प्रॉपर्टीज कैलकुलेट कर सकते हैं, तो वो सारी चीजें आपको यहाँ वाला जो ये फॉर्मेलिज्म है उन सब चीजों को समझने में आपको हेल्प करेगा। ऑफ कोर्स अब फोनोन डिस्पर्शन रिलेशन कैसे निकालने हैं वो अपने आप में एक टॉपिक है, कोर्स हो सकता है, उस पर हम अभी नहीं जाएंगे, ठीक है। सो हाँ, के की क्या क्या वैल्यूज आनी चाहिए थी ये हमने यहाँ पे देख लिया। सो यहाँ तो n इक्वल टू 10 वाला केस हमने लिया था। सो इन जनरल क्या होना चाहिए, के की पॉसिबल वैल्यूज प्लस पाई बाई एल भी सेटिस्फाई करेगा इसको, पुट करके देख लो। पाई बाई एल, एल क्या है यहाँ पे, चलो यहाँ एल लिखा है मैंने कहीं पे, एल एल इज द लेंथ ऑफ द क्रिस्टल। तो एल क्या होगा ये देखो यहां बनाया हुआ है, सॉरी स्क्रीन का। सो एल इज लेंथ ऑफ द क्रिस्टल और एल किसके बराबर है बाय द वे, एल इज इक्वल टू 10 a। अब इसमें पुट करते हैं देखो, के इज इक्वल टू पाई बाई एल, पहली वैल्यू, कितनी पॉसिबल वैल्यूज ऑफ के हो सकती है ये हम देखना चाहते हैं 10 के केस में करते हैं। सो मैं 10 इंटू के की वैल्यू पुट करते हैं, पाई बाई ए कितना होगा इस केस में, सॉरी एल कितना होगा 10 ए इंटू ए, ठीक है। तो ये किसके बराबर आएगा, 10 से 10 कैंसिल, ए से ए कैंसिल, साइन ऑफ पाई आ जाएगा आपका, ये साइन ऑफ पाई किसके बराबर होता है जीरो। दूसरी वैल्यू भी पुट करके देख लो, 2 पाई बाई एल, उस केस में भी जीरो आना चाहिए। इन जनरल आपके पास ये सारी वैल्यूज अप टू एन माइनस 1 बाई एल, ये इंडिपेंडेंट वैल्यूज होंगी सारी। वही जब हमने इंडिपेंडेंट फोनोन मोड वाइब्रेशन की भी बात कर रहे थे ना कि हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी कितनी हो सकती है जब हम फ्रीक्वेंसी काउंट करें। सो नाउ दीज टू थिंग्स आर रिलेटिंग टू ईच अदर, नाउ अब धीरे धीरे ये चीजें रिलेट करना शुरू करेंगी। हाईएस्ट ये भी पुट करके देख लीजिए, एन माइनस 1 बाई एल इंटू पाई, दिस विल मेक श्योर, या के की ये वैल्यूज लिखने का मतलब क्या है, दीज वैल्यूज विल मेक श्योर दैट बॉर्न वॉन करमैन बाउंड्री कंडीशन आर सेटिस्फाइड, ठीक है। बाउंड्री कंडीशन सेटिस्फाई होती है, ये वैल्यूज आपको ये बताएंगे, ठीक है। इज दिस क्लियर अप टू दिस पॉइंट और एनी क्वेश्चन फ्रॉम एनी वन, माई पीजी, दोज पीजी स्टूडेंट्स एट लीस्ट, कोई डाउट है इसमें, बॉर्न वॉन करमैन बाउंड्री कंडीशन समझ आई आपको? यस सर। ये किसी का कोई क्वेश्चन, एनी वन, कोई भी नहीं, फाइन। सो अच्छा, अब इसका मतलब क्या हुआ कि भाई के की कोई भी आर्बिट्रेरी वैल्यू नहीं ले सकते हम, के की हमें कोई स्पेसिफिक ही वैल्यूज लेनी पड़ेंगी डिस्क्रीट, संदीप जैसे बोल रहा था, ठीक है। परंतु अब रियल क्रिस्टल्स जो होते हैं, ये तो बहुत ही सिंप्लीफिकेशन है कि 10 ही वैल्यूज पॉसिबल होंगी, है ना, मींस अ वेरी सिंप्लीफाइड क्रिस्टल विद 10 यूनिट सेल लॉन्ग। रियल क्रिस्टल्स हमारे कितने साइज के होते हैं, something like they have 10 raised to the power 3 of the order of this much unit cells. जब बहुत छोटे साइज में चले जाते हैं then you have to be cautious, वहां surface effects dominate कर जाते हैं, that is where your whole nanoscience comes into picture, nanoscience, है ना, nano materials. तो उसकी बात नहीं हम कर रहे, we are right now talking of the bulk materials. So real material में कितनी unit cells होंगी typically एक particular crystal के size में, roughly let us say 1000 unit cells. So 1000 यूनिट सेल्स हुई तो L कितना हो गया, पाई बाई, अब रियल केस में क्या आएगा ये, मतलब मैं क्या बोलना चाह रहा हूं कि ये जो स्पेसिंग है, अब ये मेरी ब्रूलियन जोन है, देखो ये बनाते हैं ब्रूलियन जोन, ठीक है, जीरो से ये प्लस पाई बाई ए माइनस पाई बाई ए तक ही आता है, या तो आप जीरो से वो ले लो, कहां तक, सॉरी यहां माइनस पाई बाई ए है, अब मैं इसको मिटाता नहीं हूं, ठीक है, दिस इज माइनस पाई बाई ए। तो आपकी वैल्यूज क्या क्या होंगी, जीरो मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, ये जो आपकी है ना एन एन माइनस वन पाई, एन माइनस वन डिवाइडेड बाय एल इनटू पाई, तो इसमें अगर मैं एल की वैल्यू पुट एन ए, ठीक है, तो इसको करो सॉल्व जरा, दिस विल बी लाइक के इक्वल टू जीरो से शुरू होगी ना ये वैल्यूज, तो के इक्वल टू जीरो होगा एक, so this will be n
सो मैक्सिमम वैल्यू कितनी होंगी आपकी, टोटल नंबर ऑफ वैल्यूज होंगी एन पाई बाई एल होंगी, एक जीरो वाली वैल्यू भी होगी इसमें, ठीक है, एन पाई बाई एल, और एल कितना है आपका, एल इज एन ए, सो मैं इसको इरेजर से मिटा देता हूं, मिटता है तो यस एक सेकेंड, सो टोटल वैल्यूज कितनी होंगी, दिस इज एन इंटू ए, सो दिस विल बी पाई बाई ए, सो के की मैक्सिमम रेंज बोल रहे हैं, वैल्यूज तो गिन लेंगे ना, वैल्यूज तो एन ही होंगी, सो के की मैक्सिमम रेंज कितनी होगी, पाई बाई ए प्लस पाई बाई ए, सो के वेरीज फ्रॉम प्लस पाई बाई ए टू माइनस पाई बाई ए, वहां से ये आप काउंट करके देख सकते हो, थोड़ा सा इसमें ट्रिक है बट दैट यू कैन चेक फ्रॉम किटल, फिर हम डिस्कस कर सकते हैं इस पे। अब इसका मतलब क्या है, पाई बाई ए तक होंगी, ब्रूलियन जोन बाउंड्री तक होंगी, मतलब पाई बाई ए क्या है, फर्स्ट ब्रूलियन जोन बाउंड्री। अब हम देखते हैं सेपरेशन क्या होगा, किन्हीं दो फोनोन मोड्स के बीच का सेपरेशन क्या होगा, एक तो जीरो पे आई वैल्यू, दूसरी वैल्यू कहां आएगी, पाई बाई एल पे, और एल कितना है, देखो अभी देखते हैं इसको, सारा नहीं मिटाना है, कुछ कुछ ही मिटाना है, तो मुझे इरेजर यूज करना पड़ेगा, ओके लेट मी रिमूव दिस पार्ट, ओके सो अब हम देखते हैं कि भाई वैल्यूज क्या होंगी, सो दिस इज लाइक पाई बाई 1000 इंटू ए एल, सॉरी यही है ना एल हमारा, समथिंग लाइक प्रैक्टिकल क्रिस्टल्स में या बल्क क्रिस्टल्स में समथिंग ऐसा होगा। अब आप देख सकते हैं पाई बाई ए और पाई बाई 1000 ए, सो कितने पॉइंट्स होंगे इस जीरो से पाई बाई ए के बीच में, समथिंग लाइक 1000 पॉइंट्स, एंड दे विल बी सो क्लोजली स्पेस्ड, सो 10 यूनिट सेल्स हैं तो 10 पॉइंट्स होंगे, विजुअलाइजेशन करने के लिए थोड़ा हेल्पफुल होगा, दैट इज व्हाई वी कॉल दिस एज क्वासी कॉन्टिन्यूअस स्टेट्स, डिस्क्रीट है ना, बट कॉन्टिन्यूअस ही है, बहुत ही क्लोजली स्पेस्ड है, दैट इज व्हाई दे आर कॉल्ड क्वासी कॉन्टिन्यूअस, तो ये क्वासी कॉन्टिन्यूअस का कॉन्सेप्ट बहुत जगह आएगा हमारे पास। तो आपके पास दैट इज व्हाई वो जो इंटीग्रल हम ले रहे थे ना ओवर के, समेशन से इंटीग्रल में गए, वो इसका कारण ये है एक, ठीक है कि भाई रियल प्रैक्टिकल क्रिस्टल्स में वो डिस्क्रीट की बजाय कॉन्टिन्यूअस ही होंगी लगभग, वेरी क्लोजली स्पेस्ड, सो दैट इज व्हाई इट इज बेटर टू टेक इंटीग्रल रादर देन टेकिंग ए वेरी लॉन्ग समेशन, वी प्रेफर टू गो फॉर एन इंटीग्रल। इज इट क्लियर अप टू दिस पॉइंट और एनी क्वेश्चन फ्रॉम एनीवन? यस एनी क्वेश्चन? ओके पता नहीं समझ आ रहा है आप लोगों को कि नहीं, क्वेश्चन तो आप लोग पूछते नहीं हो, बट आई फाउंड दैट स्टूडेंट्स आर मोस्ट ऑफ द टाइम्स कंफ्यूज्ड इन दिस दीज कॉन्सेप्ट्स, किसी से भी पूछ लोगे बहुत कहीं ना कहीं आप फंस जाओगे, सो इफ यू हैव एनी डाउट यू डू आस्क। ओके सर, है कोई डाउट किसी का? नहीं है, चलो देन लेट अस मूव अहेड। तो यही यहाँ का मतलब, यहां तक जो भी ये चीजें दी हैं, और किटल में आपको यू विल बी सरप्राइज टू सी कि वहां पे ना एक पेज में दो पेज में खत्म हो गया ये सब कुछ, एंड ऑल दीज थिंग्स विच आई टोल्ड यू आर नॉट एग्जिस्टिंग देयर इन द फॉर्म ऑफ अ टेक्स्ट, सो दिस इज अ रिलेशन ऑफ मेनी अदर थिंग्स, एक कॉन्सेप्चुअल चीजों को समझने के लिए काफी चीजें इसके लिए, इसमें काफी कॉन्सेप्ट जो है वो जाते हैं, ठीक है। वेल वही अब नाउ वी आर डिस्कसिंग सॉल्यूशन फॉर के इक्वल, वही जो हम बात कर रहे थे, पाई बाई एल पुट करते हैं तो जीरो हो जाएगा, है ना, सो कितने भी इनमें से कोई भी वैल्यू ऑफ के अगर आप लेते हो, मेन थिंग इज एनी ऑफ दीज वैल्यूज ऑफ के इफ यू टेक दे विल सेटिस्फाई बॉन्ड वॉन करमेन बाउंड्री कंडीशंस। इसका मतलब ये नहीं है कि हर एटम की वाइब्रेशन या जीरो होगी, बट ओनली एज पे जो एटम्स होंगे उनकी जीरो होगी, है ना। ये क्या, ये वैल्यूज क्या इंश्योर कर रही है, दैट व्हेन एस इज इक्वल टू एन, यू ऑफ दिस वन कहां गया, वो ये वाला यू ऑफ एस इज इक्वल टू जीरो, मतलब ये तो जीरो होगा ही एस इज इक्वल टू जीरो के लिए, हमेशा लेफ्ट हैंड साइड वाला एटम तो जीरो होगा, राइट हैंड साइड वाला एटम भी जीरो हो तो कौन कौन सी वेवलेंथ, इसको हम वेवलेंथ के तौर पर भी देख सकते हैं ना, कौन से वाइब्रेशन मोड्स होंगे, यू कैन ट्राई टू सी द वाइब्रेशन मोड्स लाइक दिस, कि भाई हमेशा आपके एज पे जो एटम्स हैं वो जीरो वाइब्रेशन ही होगी उनके ऊपर, कोई नेट
जो है ऑसिलेशन नहीं होगी एज पे जो एटम्स होंगे उनकी, ये इसका बोलने का मतलब है, ठीक है। सो इज दिस क्लियर? फाइन, मान लेते हैं क्लियर है। सो वेल, और मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी ये भी हमने अभी देख लिया। सो हाईएस्ट वैल्यू क्या होगी? पाई बाई ए, विच वी कैन कॉल के मैक्स। सो यू एस इज प्रोपोर्शनल टू एस ऑफ पाई, ये हमने यहां से देख लिया। आई मीन व्हेन यू पुट k इज इक्वल टू दिस, तो यू एस किसके बराबर होगा? एस ऑफ पाई। दिस ऑल आई डिड वेल इन एडवांस, सो दिस विल वैनिश। सो ये हमारा अच्छा, हाँ एक चीज और ध्यान रखनी है यहाँ पे, देखो k की मैक्सिमम वैल्यू क्यों बोल रहे हैं हम इसको, हाईएस्ट वैल्यू ही क्यों होगी ये हमने पहले भी वैसे डिस्कस किया था। दिस इज अनदर वे ऑफ लुकिंग एट इट, कि भाई अगर मैं k इज इक्वल टू ये पुट कर देता हूं पाई बाई ए, तो यहां से हमें s क्या मिलेगा? इन जनरल अगर हम s निकालते u ऑफ s, यू एस विल बी साइन ऑफ s पाई, है ना। पुट करके देखो, ये है ना आपका एक्सप्रेशन, u ऑफ s इज इक्वल टू साइन ऑफ s इंटू के ए, दिस वन आई एम जस्ट हाईलाइटिंग इट फॉर यू, दिस इज द एक्सप्रेशन। तो इसको अगर आप लेते हैं और k इक्वल टू ये पुट करते हैं, तो ये आएगा ना साइन ऑफ s इंटू पाई। इसका मतलब क्या है? दैट इररिस्पेक्टिव ऑफ व्हाटएवर इज द वैल्यू ऑफ s, s क्या डिफाइन कर रहा है? एटम इंडेक्स। कौन सा एटम है? पहला एटम है या दूसरा एटम है या तीसरा एटम है? सभी एटम्स s इज डिफाइनिंग, दिस इज s इज इक्वल टू 2, s इज इक्वल टू 1 एंड सो ऑन। इसका मतलब क्या हुआ कि भाई जब k इज इक्वल टू k मैक्स हो जाएगा, मतलब वेव वेक्टर ऑफ फोनोन्स इज इक्वल टू पाई बाई ए और इट्स मैग्नीट्यूड इज इक्वल टू द लेंथ ऑफ द ब्रूलियन जोन, ऐसे भी तो देख सकते हैं ना इसको, उस केस में हर एक एटम की डिस्प्लेसमेंट वैनिश कर जाएगी, इट इज एज इफ नन ऑफ द एटम इज मूविंग। सो एक ट्रिवियल सॉल्यूशन k इज इक्वल टू 0 वाला है, कोई भी एटम मूव नहीं कर रहा है उस केस में भी, k इक्वल टू 0 पुट कर लेते हो तो कोई भी एटम मूव नहीं कर रहा है, इट इज एज इफ देयर इज नो वाइब्रेशन, पूरा का पूरा सॉलिड टुगेदर ही मूव करेगा अगर करेगा भी, है ना। दूसरी ट्रिवियल क्या है कि भाई k मैक्स मींस, इसको हम ऐसे भी देख सकते हैं कि एक है आपकी ओके वेव वेक्टर की टर्म्स में अगर इसको देखना चाहें, एक तो है हायर वेवलेंथ लिमिट। हायर वेवलेंथ लिमिट क्या होगी? इंफिनिटी। पहली है k इक्वल टू 0 मींस लैम्डा इंफिनिटी, सॉरी लैम्डा 0 नहीं लैम्डा इंफिनिटी, ठीक है। सो दैट इज वन एक्सट्रीम लिमिट, लॉन्गेस्ट वेवलेंथ लैम्डा इंफिनिटी k इक्वल टू 0। दूसरी एक्सट्रीम लिमिट क्या है? दूसरी एक्सट्रीम लिमिट, लोअर लिमिट क्या होगी लैम्डा पे? k इज इक्वल टू k मैक्स, और लैम्डा कितनी हो सकती है लोएस्ट? लैम्डा मिन बोलेंगे उसको, लैम्डा मिन विच इज इक्वल टू पाई बाई ए। इससे छोटी कोई भी वेवलेंथ जो है वो उसमें ट्रेवल नहीं कर सकती या एग्जिस्ट नहीं कर सकते वाइब्रेशन मोड, इस छोटे इस वेवलेंथ से छोटी वेवलेंथ वाले। और लैम्डा को विजुअलाइज कैसे करना है, मैंने अभी अभी बताया आपको, दिस इज लाइक ओके दिस इज फर्स्ट फोनोन मोड कि भाई लैम्डा इज इक्वल टू 2L हो, सेकेंड फोनोन मोड लैम्डा इज इक्वल टू L हो, ऐसे सब देख सकते हैं ना। देन लैम्डा इज इक्वल टू 2, यू कैन फाइंड आउट, ये वाइब्रेशन इन ए स्ट्रिंग वाला फंडा है, ठीक है। तो इस तरह से फिजिकली आप विजुअलाइज कर सकते हो लैम्डा के डिफरेंट या k का और लैम्डा के बीच का रिलेशन। ओ सारा ये उड़ा देते हैं। Fine. Is this clear up to this point? PG students. Excuse me, sir. हाँ बोलिए हरीश। सर आप बोल रहे हैं सर कि हर एक एटम यहाँ पे फिक्स होगा, मतलब रेस्ट में होगा, ऐसा अपीयर होगा हमें, लेकिन सर आपने अभी पहले बोला था कि जो फिक्स्ड है एटम जो एंड पे है वही बस उनकी डिस्प्लेसमेंट जीरो होगी, बाकियों की नहीं होगी, सर ये थोड़ा कंफ्यूजन था। हाँ देखो दो एक्सट्रीम केसेस है ना, एक तो है k इज इक्वल टू 0, k इज इक्वल टू 0 पे सभी एटम फिक्स्ड हैं, मींस लैम्डा इंफिनिटी वाला केस है। दूसरी एक्सट्रीम लिमिट है k इज इक्वल टू पाई बाई ए, वहां पे भी सारे एटम फिक्स्ड होंगे एज इफ नन ऑफ द एटम इज मूविंग, बट जब आप k की वैल्यू इन बिटवीन लोगे तो एटम्स वाइब्रेट कर सकते हैं, और वाइब्रेशन मोड्स क्या क्या संभव हो सकते हैं भाई, इनकी फ्रीक्वेंसी तो अपनी कोई ओमेगा होगी दैट इज फाइन, बट एटम्स की जो डिस्प्लेसमेंट है वो कुछ इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं। सॉरी फॉर दिस वेरी पुअर ड्रॉइंग, ठीक से बना नहीं है। अच्छा इसी में विजुअलाइज करने की कोशिश करो कि भाई एज पे जो एटम्स हैं
वो फिक्स हैं, दे डोंट दे वोंट मूव, एंड दैट इज व्हाट वी कॉल बॉर्न वॉन कर्मन बाउंड्री कंडीशन. ये वाला एटम सिर्फ इस एम्पलीट्यूड तक ही, इतना ही एम्पलीट्यूड हो सकता है इसका मैक्सिमम, फर्स्ट एटम का. सेकेंड वाले एटम का एम्पलीट्यूड थोड़ा ज्यादा हो सकता है, थर्ड वाले का और भी ज्यादा हो सकता है, अगले वाला लोगे थोड़ा कम होगा, अगले वाला और भी कम होगा. इस तरह का एक ऑर्डर बनेगा उसमें, मतलब एक तरह की वेव टाइप बनेगी उसमें. ये एक वाइब्रेशन मोड होगा. सो एक पर्टिकुलर वैल्यू ऑफ के को ये रिप्रेजेंट करता है. आप इसको पढ़ने के लिए जा सकते हैं बीएससी की किताब में, जहां पे आपको डिस्कस किया होगा एन मासेस अटैच्ड टू स्प्रिंग. ठीक है, सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेशंस का ये चैप्टर होगा, कपल्ड ऑसिलेटर्स में मिल जाएगा आपको ये. बट हाँ, फिजिकली विजुअलाइजेशन का मतलब ये है. सो इफ आई एम सेइंग एक पर्टिकुलर वैल्यू ऑफ एल लेता हूं मैं, ये वाली कौन सी होगी, इस केस में वेवलेंथ है एल, लैम्डा इज इक्वल टू एल होगी, है ना. पुट करके देख लेते हैं चलो फटाफट से, लैम्डा इज इक्वल टू एल के बराबर हुई, तो के क्या होगा हमारा, के विल बी टू पाई बाई लैम्डा. सो दिस इज लाइक टू पाई बाई लैम्डा, तो लैम्डा क्या ली पुट कर दिया. सो ये वाले वेव वेक्टर की बात कर रहा हूं मैं, इस वाले की. ठीक है, सो जब के इज इक्वल टू टू होगा तो कुछ इस तरह के वाइब्रेशंस होंगी एटम में. कुछ एटम्स फिक्स्ड हो जाएंगे सेंटर पे, वो कभी मूव नहीं करेंगे लाइक नोड्स. कुछ एटम्स की ज्यादा वाइब्रेशनल एम्पलीट्यूड होगा, कुछ का कम होगा. वाइब्रेट करेंगे किससे, वो वाइब्रेट किससे करेंगे, वो यहाँ पे डिफाइंड है. कौन सी फ्रीक्वेंसी से करेंगे, ओमेगा से, वो यहाँ पे बैठा हुआ है. और ओमेगा वर्सेस के का भी अपना एक रिलेशन है, दैट इज अ डिफरेंट स्टोरी. कि अच्छा कौन से के पे किस ओमेगा से वो वाइब्रेट करेंगे, वो अलग कहानी है. ठीक है, बट हाँ ये जो स्टोरी है के मैक्स और के इक्वल टू जीरो वाले केस थे जो एक्सट्रीम थे. अदरवाइज इन बिटवीन वैल्यूज के लिए एटम्स कैन वाइब्रेट. डिड दिस क्लियर योर क्वेश्चन हरीश? यस सर. यस, पक्का? ठीक से? हाँ, क्लियर, प्रॉपरली क्लियर? सर प्रॉपरली तो नहीं बोल सकते सर, बट फिलहाल के लिए क्लियर हो गया है, तो मैं एक बार बुक भी चेक कर लूंगा. क्रॉस क्वेश्चन कर सकते हो अभी है अगर, या तो यू गो टू किटल, किटल में पढ़ लेना आराम से, देन यू कैन कम अप विद योर क्वेश्चन. बट मेक श्योर इन द नेक्स्ट क्लास राइट फ्रॉम द बिगनिंग यू जस्ट आस्क मी इफ यू हैव अ डाउट. यस सर. इस इक्वेशन के अकॉर्डिंग यू एस इज इक्वल टू साइन एस की, अगर मैं यहाँ पे के की वैल्यू इनमें से कोई भी रख देते हैं तो यू एस तो हमारी जीरो हो रही है. किसके लिए? यहाँ पे क्योंकि जनरल हमारा फॉर्मूला है. संदीप इज आस्किंग समथिंग. ओके ओके बोलो. If I put k is equal to pi by l, तो उस केस में सर मान लीजिए यहाँ पर फर्स्ट एटम के लिए आप दो चीजों की वेरिएशन इकट्ठी कर रहे हो ना. फर्स्ट एटम के लिए जीरो थोड़ी ना होगा, k पुट करो पाई बाई एल, देखो जरा क्या आता है. साइन ऑफ पाई बाई एल s इक्वल टू वन पुट करो, और s वन पुट किया है ना, और l हमारा l l टेन ए है, करो पुट, कैंसिल करो, नहीं जीरो आएगा, नॉन जीरो आएगा वो. ठीक है, यही यही जो मैंने वेव बनाई है ये इसी से ही आएगा. इसको करने का एक असाइनमेंट भी दे सकता हूं मैं, पर मुझे अभी असाइनमेंट प्लान करनी पड़ेगी, डिजाइन करनी पड़ेगी तुम लोगों के लिए, देन यू कैन विजुलाइज इट बेटर. ओके, नेक्स्ट वीक आई विल कम अप विद अ वेरी नाइस असाइनमेंट वेयर यू कैन विजुलाइज दिस थिंग्स प्रॉपरली. एक फोटन प्रोग्राम या कुछ लिख के देख सकते हो आप लोग. ठीक है, वेल सो let me clear all the junk on the screen, just a minute. Okay, so there will be wahi humne baat kar liya kitni independent values honi chahiye, n minus 1 allowed independent values. Why n minus 1? Kyunki k equal to 0 ek trivial sa solution hai, isliye hum keh rahe hain ki n minus 1 independent non trivial solutions sambhav ho sakte hain. Agar ye hota hai to one dimensional case ke liye, remember hamara objective kya tha, to calculate density of state in one dimension. So वो कैसे लिख सकते हैं हम density of state? I will quickly summarize now, थोड़ा सा 5 मिनट में. यहां पे अगर आप देखते हैं, now हमारे पास reciprocal space है, ये वाला reciprocal space है. ठीक है, k space means reciprocal space. तो l by pi by l क्या देगा आपको, what will pi by l give us? Pi by l will give us length पर स्टेट रेसिप्रोकल स्पेस में. पाई बाई एल क्या बताएगा आपको, एक स्टेट की लेंथ कितनी होगी.
वही बताएगा ना, क्योंकि पूरी ब्रूलियन जोन में n स्टेट्स हैं आपके पास, ठीक है? सो l इज नथिंग बट n a, सो n a पुट करेंगे, सो पाई बाई l विल गिव अस लेंथ पर स्टेट, और l बाई पाई क्या बोलेगा आपको, नंबर ऑफ स्टेट्स पर यूनिट लेंथ, उल्टा हो जाएगा, नंबर ऑफ स्टेट्स पर यूनिट लेंथ। सो ये क्या बता रहा है आपको, नंबर ऑफ स्टेट्स पर यूनिट लेंथ इन k स्पेस। सो नंबर ऑफ स्टेट्स पर यूनिट लेंथ इन k स्पेस मल्टीप्लाइंग व्हाट, मल्टीप्लाइड विद dk। ये क्या है, dk क्या है, लेंथ ऑफ k स्पेस। यस सर। सो ये क्या देगा आपको, टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स इन dk लेंथ इन k स्पेस। इसी को d ओमेगा से मल्टीप्लाई कर दो, डी ओमेगा से डिवाइड कर दो, कुछ भी नया नहीं करा, सिंपल मैथमेटिकल मैनिपुलेशन। बट इससे हमारी लाइफ थोड़ी सिंप्लीफाई होगी, कैसे, एल बाई पाई वैसे ही रह जाएगा, डी ओमेगा बाई डी के क्या था हमारा, डेंसिटी ऑफ स्टेट था, आई होप यू रिमेम्बर, वो डेंसिटी ऑफ स्टेट का डेफिनेशन शायद यही था, डी ओमेगा बाई डी के था कि नहीं, नहीं सॉरी नॉट लाइक दैट, ओके इसके ऊपर बात, डी ओमेगा बाई डी के सॉरी कहां से आ सकता है हमारा, डी ओमेगा बाई डी के आएगा डिस्पर्शन रिलेशन से, हाँ ये ग्रुप वेलोसिटी भी बोल सकते हो, बट ये कहां से आ सकता है हमारा, ओमेगा वर्सेस के से इंटू डी ओमेगा। सो डेंसिटी ऑफ स्टेट्स अगर हमें देनी है, सॉरी हाँ ठीक है फाइन समझ गया, सो टोटल डेंसिटी ऑफ स्टेट्स, टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स क्या होगी, डी वन इंटू डी ओमेगा, टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स कितनी होंगी डी ओमेगा और डी ओमेगा के बीच में, अगर डी वन ओमेगा डेंसिटी ऑफ स्टेट्स है और डी ओमेगा इंटरवल है तो टोटल स्टेट्स आ जाएगी डी वन ओमेगा इंटू डी ओमेगा। ये काउंटिंग ही करा है हमने राइट हैंड साइड में, कुछ भी नहीं किया है। तो यहां से मैं डी ओमेगा लिखना चाहूं, डी वन ओमेगा, तो यहां से लिख सकता हूं, डी ओमेगा यहां से हटा दो, सो व्हाट विल बी डेंसिटी ऑफ स्टेट्स, डी वन ओमेगा दैट विल बी एल ओवर पाई डिवाइडेड बाई डी ओमेगा अपॉन डी के। डेंसिटी ऑफ स्टेट्स हम इस तरह से यहां से लिख सकते हैं, ठीक है? और प्रैक्टिकली कैसे लाना है, प्रैक्टिकली हम ओमेगा वर्सेस के कहीं से ले लो, ओमेगा वर्सेस के डिस्पर्शन रिलेशन अगर आपके पास है तो वहां से आप डेंसिटी ऑफ स्टेट कैलकुलेट भी कर सकते हैं, ठीक है? सो दैट वाज अ टिपिकल एग्जांपल फॉर 1D केस। कल हम बात करते हैं 2D केस के लिए इन नेक्स्ट क्लास, कैसे 2D केस में कैसे करेंगे, 3D केस में कैसे करना है, ब्रूलियन जोन का इसमें क्या लेना देना है, ठीक है? सो ब्रूलियन जोन इंटीग्रेशन क्या होती है, उन सब चीजों को हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। तब तक आप लोग अपने ये डाउट्स भी छोटे मोटे जो भी हैं क्लियर करके आए, और कोई क्वेश्चंस हैं तो आप पूछ सकते हैं, अभी आज की क्लास से कोई एग्जैक्टली इमीडिएटली है तो पूछ लीजिए, अदरवाइज इन नेक्स्ट क्लास यू कैन कम अप विद योर क्वेश्चंस आफ्टर हैविंग स्टडीड ऑल दोज टॉपिक्स। मेनली आई वुड रिकमेंड यू टू गो टू किटल, किटल में मिल जाना चाहिए, प्लस आज के लेक्चर की चीजें भी आपको याद रखनी पड़ेंगी, किटल में इतना डिटेल में नहीं है। एंड देन दैट्स इट, दैट्स ऑल। यस, कोई क्वेश्चन है किसी का, तब तक अटेंडेंस भी साइन कर दो अपनी फटाफट चैट बॉक्स में, और क्वेश्चन है किसी का तो पूछ सकते हो।